नमस्कार। अगर आप बच्चे के खांसी, जुकाम, गला खराब या चेस्ट कंजेशन से परेशान हैं, तो इस उपाय को करके देखिए, इससे 100% आराम आएगा, चाहे जितना भी पुराना खांसी जुकाम हो। इसके लिए आपको करना क्या है, सबसे पहले अपने कमरे के ह्यूमिडिटी लेवल्स को बढ़ाइए स्टीमर को ऑन करके। अगर समझ का टाइम है तो पंखा थोड़ा सा स्लो कर लीजिए, खिड़कियां दरवाजे बंद रखिए। इसके बाद 1 चम्मच घी लेके उसमें चुटकी भर नमक डाल के हल्का सा वार्म करना है, ताकि बच्चे की मसाज हो सके। अब करनी कहाँ कहाँ पर है, ये ध्यान से सुनिए, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। आप उसकी चेस्ट पर, बैक पर, कानों के पीछे, गले पर, नाक पर और पैरों के नीचे लगाइए। सबसे इम्पोर्टेंट लगाइए इस उंगली और अंगूठे के बीच की स्किन पर, दोनों हाथों में। इसी से ही उसको आराम आएगा। ये सब करते टाइम फैन को ऑफ रखिए। थोड़ी देर के बाद आप अगर समझ का टाइम है तो 25-26 डिग्री टेम्परेचर पर एसी ऑन कर लीजिए। 1 नंबर पर पंखा चलाइए, स्टीमर को ऑन रख सकते हैं, नहीं तो 1 बाल्टी पानी कमरे में रखिए, ताकि ह्यूमिडिटी लेवल बरकरार रहे। करके देखिए, आराम जरूर